नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त प्रिया आपके ही चैनल DIY थिंग्स विद प्रिया में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के लिए नीचे रेड बटन पर क्लिक करना ना भूलें और मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। दोस्तों, बदलते मौसम के कारण सर्दी जुकाम या बुखार या कफ वगैरह होना बहुत ही आम समस्या है और मेरी खुद की तबीयत भी थोड़ी सी ख़राब थी। तो इसीलिए दोस्तों मैंने भी अपने लिए जो काढ़ा है बनाया तो मैं आपके साथ भी ये शेयर करना चाहती हूँ। बचपन से ही हमें थोड़ा बहुत जुकाम वगैरह लगता है तो मेरी मदर जो है इस काढ़े को हमें बनाकर पिलाती थी। तो वही चीज़ें मैंने देखा है। बाद में डॉक्टर के पास जाना वो थोड़े दिन बाद में करते हैं हम लोग, जैसे अगर वो ठीक नहीं हो रहा है तो। लेकिन इस काढ़े से अगर सिर्फ जुकाम है तो ठीक होना बहुत ही नॉर्मल है। तो इसमें तुलसी का पत्ता और ये बहुत ही आसान बनाना है और आपके घर पे ज़्यादातर चीज़ें अवेलेबल हो जाएगी। तुलसी का पत्ता लिया है, बेसिल और अंधा तोड़ा। अगर आपके पास अंधा तोड़ा या बाशक पत्ता अवेलेबल नहीं है तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं और बाकी जो चीज़ें हैं वो आपके घर में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने, छोटी इलायची, दालचीनी के टुकड़े और जो लौंग है, साबुत लौंग, काला नमक जो लिया है, काली मिर्च लिया है 10 दाने और यहाँ गुड़ रखा है। आप गुड़ की जगह पे जो है हनी भी ले सकते हैं। अजवाइन और अ, आधा आधे से भी कम 1/4 चम्मच हल्दी लिया है। तो इसको किस तरह से बनाना है, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि जुकाम के लिए आप किस तरह से घर पे बहुत ही आसानी से काढ़ा बना सकते हैं। तो इसको जो है बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए जो हम जब गैस का फ्लेम रखेंगे वो बिल्कुल लो फ्लेम रखना है और उसके बाद ही हम जो है इसमें पानी का रेशियो आप देख सकते हैं, इतना गैस आपको रखना है। पानी का रेशियो जो है दोस्तों आपको 1.5 गिलास रखना है। 1.5 गिलास पानी जो है ये काफ़ी देर तक गर्म होगा तो सूखने के बाद आपका जब काढ़ा 1 गिलास जितना बच जाए तब जो है आपको गैस बंद कर देना है। और क्योंकि ये 4 बार आपको लेना है तो जो कप होगा आप कप में लेंगे तो 4 कप जितना आपका होना चाहिए। एक दिन के हिसाब से मैं बता रही हूँ। नेक्स्ट डे का जो है आपको वो फिर से बनाना पड़ेगा क्योंकि इसे आप स्टोर नहीं कर सकते। और जब भी आप इस काढ़े को ले रहे हैं, हल्का सा अगर आप गरम करेंगे तो ये ज़्यादा जल्दी वर्क करता है। तो आपको इसी तरह से ही बनाना है। और इसके बाद हम सबसे पहले जो है इसमें डालेंगे तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा है और ये एक एंटीबायोटिक है और बहुत ही अच्छा काम करता है क्योंकि मैंने हमेशा देखा है बचपन से ही कि मम्मी जैसे ही हम लोगों को सर्दी जुकाम लग जाती थी तो पहले ही जो है तुलसी का पत्ता पीस कर पिला देती थी। और ये बाशक पत्ता है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो ठीक है और बड़े साइज़ का है तो 4 लीजिएगा और छोटा साइज़ है मेरे पास तो मैं 5 पत्तियाँ ले रही हूँ। ये स्वाद में थोड़ा कड़वा होता है तो इसको बहुत ज़्यादा मात्रा में डालने की कोशिश मत कीजिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा वर्क करता है। जितना जितना भी पुराना आपका सर्दी वगैरह होगा, ये अगर आप इस ये जो काढ़ा है अगर आप 7 दिन तक भी ले लेंगे कंटिन्यू, वैसे तो आपको 2 दिन में ही पता चल जाएगा क्योंकि मैंने सिर्फ़ 1 दिन लिया है, तो उसी से ही मुझे जो है बहुत ही अच्छे से पता चल चुका है। अब जो मैं यहाँ पर इलायची के दोनों जो है इलायची साबुत छोटी वाली, उसको जो है हल्का सा कूट लूँगी और सारी चीज़ों को लगभग इसको कूट के ही डालना है। तो मैंने ये सामने ही आपके सारा कुछ कर रही हूँ। इसको बहुत ही अच्छे से हल्का कूट लीजिए और कूटने के बाद जो है आप इलायची के दानों को या पूरे इलायची को आप इसमें जो है डाल देंगे। 2 इलायची लिया है। इलायची जो है बहुत ही काम करता है। छोटी इलायची से दोस्तों आपको अगर बुखार आ रहा है तो वो भी उतारेगा और दूसरी चीज़ अगर खांसी हो रही है तो वो भी ठीक करेगा। दालचीनी ले रही हूँ, सिनेमन जो स्टिक होती है वो है ये। और ये भी बहुत ही आपके जो सारी चीज़ें इसमें जितनी भी चीज़ें डाली है वो एंटीबायोटिक है और जो भी आपके बॉडी में दर्द वगैरह होगा उसे ठीक करेगा। लौंग ले रही हूँ यहाँ पर। लौंग जो है सर्दी जुकाम या बुखार के लिए बहुत ही अच्छा होता है, कफ को पिघलाता है। और हल्दी पाउडर वैसे ही गर्म होता है और एंटीसेप्टिक भी है और एंटीबायोटिक भी होता है। और ये अजवाइन है। अजवाइन भी बहुत ही अच्छे से आपका जो है काम करेगा ये। अजवाइन से बलगम जो जमा होगा उसको पिघला कर जो है ये बाहर निकाल देगा। तो 1 चम्मच जितना जो है अजवाइन लिया है मैंने। सारी क्वांटिटी मैं आपको बता रही हूँ। जो काली मिर्च है इसको भी आपको जो है कूट कर ही डालना है ताकि इसके जो अंदर का जो भी अंदर जो रस वगैरह है, अर्क वगैरह है वो बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाएगा। और गले में जितने भी आपके दर्द वगैरह रहेगा उसको ये हटाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करेगा।
तो इससे आपके सारी चीज़ों का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होगी। जैसे जुकाम, बुखार, बॉडी पेन, सिर में दर्द। दालचीनी का जो मैं बताना बताना भूल गई उस समय कि दालचीनी से आपका सिर में दर्द है वो भी सही होता है। यहाँ पर मैंने काली जो नमक होती है वो ले रही हूँ। अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आप नॉर्मल जो सॉल्ट है वो भी ले सकते हैं। इसे मैं पहले कूट कर रख रही हूँ क्योंकि इसको मैं लास्ट में डालूँगी बिल्कुल। और अदरक जो है वो अभी डालूँगी। अदरक से आपके जो गले में दर्द वगैरह है या खराश आ रही है जो, उसके लिए ये बहुत ही अच्छा काम करता है। अदरक थोड़ा-सा ज़्यादा लेना है। दोस्तों अगर आपके पास अदरक अवेलेबल नहीं है तो अदरक का जो पाउडर वगैरह होता है वो ले सकते हैं। तुलसी भी अगर आपके पास अगर अवेलेबल नहीं है तो मार्केट में तुलसी का पाउडर भी आपको मिल जाएगा बहुत ही आसानी से। इन सभी चीज़ों को दोस्तों बहुत ही अच्छे से कूट कर ही आपको डालना है, बट पेस्ट मत बनाइएगा। पेस्ट बनाने से थोड़ा अजीब सा हो जाता है, लेकिन कूट कर आप डालेंगे तो अंदर का जो इनका रस वगैरह होता है वो बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। और इसके बाद में इसे लो फ्लेम में जो है बहुत ही अच्छे से आपको जो है पकाना है, ताकि ये बहुत ही अच्छे से इसका रस वगैरह जो है, इसका जो काढ़ा जो है बहुत अच्छे से बन जाए। अब लास्ट में मैं गुड़ डालूँगी। अगर आपके पास में हनी है तो आप हनी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हनी को जो आप ले रहे हैं ये नमक है, काला नमक। अगर आप हनी यूज़ कर रहे हैं तो गुड़ मत यूज़ कीजिएगा। और हनी जो है आप लास्ट में, जब आपका काढ़ा पूरी तरह से बन जाए उसके बाद आप उसमें जो है आप हनी जो चम्मच में करके अपने कप में मिक्स करके आप ले सकते हैं। बट गुड़ भी बहुत अच्छा होता है, इसकी तासीर बहुत ही अच्छी रहती है। और ये आपके जो भी आपका जो बलगम वगैरह रहेगा उसे भी जो है तरल करेगा, तो वो आराम से निकल भी जाएगा। दूसरी चीज़, इसे लो फ्लेम पर बहुत ही अच्छे से बॉईल करना है। इतना बॉईल करना है कि आपका जो है 1.5 कप से कम 1 कप, सॉरी 1.5 गिलास से आपका जो काढ़ा है वो 1 गिलास जितना बन जाए। ये मेरा काढ़ा रेडी हो चुका है। छोटे बच्चे के लिए जो ये काढ़ा है आप दिन में 3 बार 1-1 चम्मच दीजिएगा। लेकिन जब बड़े किसी को दे रहे हैं, बड़े बुज़ुर्ग या किसी को भी आप दे रहे हैं, तो आप 1 कप जितना, मतलब 1 कप जितना आपको देना है। और वो आप जो है दिन में 4 बार, मतलब मॉर्निंग में देना है, फिर दोपहर को, फिर शाम को और रात को सोने से पहले लेकर आपको सोना है। इसी चीज़ को आप कंटिन्यू अगर 3 दिन तक करेंगे तो कैसा भी आपका सर्दी वगैरह हो, आपको 1 दिन में ही पता चल जाएगा। क्योंकि मेरी आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी और मैंने सिर्फ़ 1 दिन लिया है, तो भी मैं जो है आपके साथ ये वीडियो शेयर कर पा रही हूँ। तो इसी तरह से आपको 1 कप जितना लेना है और इसको 4 बार लेना है। जो बड़े हैं या बूढ़े हैं या जवान हैं उनके लिए जो है 1 कप जितना 4 बार लेना है, 4 टाइम पे, वो मैंने बता दिया है आपको। और जो बच्चे होंगे उनको 1 चम्मच जितना लेना है और 3 बार लेना है। तो उसी में ही आपको पता चल जाएगा, आपको 1 दिन में ही फ़र्क नज़र आने लग जाएगा। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के लिए नीचे रेड बटन पर क्लिक करना ना भूलें। और मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है या कुछ बताना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर भी पूछ सकते हैं या बता सकते हैं, या मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, बाय।